हेलो पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पेरेंट्स हेल्प में। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। डियर पेरेंट्स, आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ विंटर के बारे में। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि विंटर चल रही है, इतनी सर्दी है और जो कि हमारे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा दुखदाई होती है, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा विंटर में बीमार पड़ जाते हैं। जी हाँ, आपके घर में अगर नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, बड़े बच्चे हैं, तो कहीं ना कहीं उनको सर्दी लग जाती है, खांसी हो जाती है, बहुत ज़्यादा कफिंग करने लगती है और खांसते खांसते उनको वॉमिट तक हो जाती हैं। और पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि हम कितनी दवाइयाँ अपने बच्चों को दें, किस तरीके से कैसे केयर उनको करें। और एक बात ये अभी आ जाती है कि हम अपने बच्चों को दूध किस तरीके से पिलाएं। जी हाँ, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब बच्चा बीमार पड़ जाता है, उसे खांसी हो रही है, सर्दी हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में जब बच्चों को कफ कोल्ड हो जाता है तो उसे दूध पिलाना थोड़ा सा ठीक नहीं रहता, क्योंकि दूध से क्या होता है, कफ और बनता है और खांसी और ज़्यादा होती है। तो ऐसी कंडीशन में हम ये भी नहीं चाहते हैं कि हम अपने बच्चे को दूध ना दें, और हम उसको हेल्दी भी रखना चाहते हैं। उसकी जो खांसी, उसकी जो कफिंग है वो भी हम सही रखना चाहते हैं। और हम ये भी नहीं चाहते कि उसकी जो चेस्ट है वो ब्लॉक हो जाए और जब वो खांसे या बात करे तो कफ उसके गले में गड़गड़ाए। तो हम क्या करते हैं, किसी किसी को पता नहीं होता, वो सर्दी खांसी हो रही होती है, तब भी अपने बच्चे को क्या करते हैं, वो दूध दे देते हैं। दूध क्या करता है, कफ को और इंक्रीज़ करता है, जो कि बच्चे की हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है। तो ऐसी कंडीशन में ये क्वेश्चन आता है कि हम अपने बच्चों को दूध की जगह और क्या दें, या फिर हम दूध को किस तरीके से बनाएं कि अपने बच्चे को हम दे सकते हैं जो कि उसको सर्दी सी में एकदम सेफ़ रहे। तो उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। देखिए, पर्सनली मैं आपको बताऊं, मेरी बेटी है और मोस्टली ऐसा होता है कि 10-15 दिन वो सही रहेगी, फिर उसको खांसी होने लग जाती है। तो फिर हम उसको ऐसे में हम दूध को स्किप नहीं कर सकते। तो आप उसको किस तरीके से दूध दे सकती हैं अपने बच्चों को, और पर्सनली मैं अपने बच्चों को किस तरह से दूध देती हूँ वो भी मैंने इसमें वीडियो में शेयर किया हुआ है। मैंने 2-3 तरीके के दूध बताए हैं कि किस तरीके से आप मेथड बताया है कि किस तरीके से दूध आप अपने बच्चे को बनाकर दे सकती हैं, जो कि कम्प्लीटली हेल्दी होता है। आपके बच्चे की इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा, जिससे बच्चे को जल्दी जल्दी सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगा। और हो भी गया है तो अगर इस मेथड से आप दूध बनाकर अपने बच्चे को देती हैं तो वो एकदम सेफ़ है, ठीक है ना। तो नंबर 1 में बात करूँगी हल्दी वाला दूध। जी हाँ, हल्दी वाला दूध बहुत सेफ़ रहता है और कोरोना के टाइम में भी मैंने अपने बच्चे को हल्दी वाला ही दूध दिया था। तो आपको हल्दी वाला दूध देना है। तो हल्दी वाले दूध के लिए जितना आप अमाउंट में दूध, क्वांटिटी में दूध अपने बच्चे को देती हैं, यानी 1 गिलास, आधा गिलास, उतना आप दूध ले लीजिए। उसमें आप थोड़ी सी चुटकी भर, चुटकी या छोटा आधा चम्मच उसमें आप हल्दी डाल दीजिए। बहुत ज़्यादा मत डालिएगा और उसको अच्छी तरह से बॉईल कर लीजिए। और अगर हो सकता है तो उसमें आप चीनी की जगह पिसी हुई चीनी यानी बूरा डाल दीजिए, वो ज़्यादा सेफ़ रहता है। अगर बूरा नहीं है तो आप गुड़ भी डाल सकते हैं। गुड़ और हल्दी बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके बच्चे के लिए। यहाँ पे तो मैंने अपने बच्चे के लिए चीनी ऐड की हुई है, लेकिन आप गुड़ डाल सकती हैं और हाँ, हल्दी डाल सकते हैं। उसको अच्छी तरह से बॉईल कर लें। बॉईल करने के बाद उसे आप छान कर थोड़ा सा जब गुनगुना रहे, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, बच्चे का मुंह जल जाएगा, और ना ही बहुत ठंडा आपको देना है, हल्का गुनगुना, हल्का ल्यूक वार्म आपको दूध अपने बच्चे को पिला देना है। उससे क्या होगा, बच्चे का कफ नहीं बनेगा। दूसरा, जो खांसी है उसमें राहत मिलेगी। तीसरा, जो बच्चों की इम्यूनिटी है वो बूस्ट होगी, वो जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो बच्चे की बढ़ेगी। तो हल्दी वाला दूध हर तरीके से अपने बच्चे के लिए सेफ़ होगा। कफ की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, खांसी भी कम हो जाएगी और बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। आप चाहें तो कंप्लीट विंटर भी इसको दे सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है हल्दी अच्छी होनी चाहिए, अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। आप साबुत हल्दी ले लीजिए, उसको घर में आप पीस सकती हैं। अगर आप नहीं पीस पाती तो जहाँ पर भी जो मशीन होती है, जहाँ पर कि आटा, गेहूँ, ये सब चीज़ पिसती हैं, वहाँ पिसवा लीजिए, ठीक है। लेकिन अच्छी क्वालिटी की ही हल्दी आप यूज़ करिए, और क्योंकि जो भी हम पैकेट वाली हल्दी यूज़ करते हैं वो मिलावटी होती है, तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। अब दूसरा हम बात करेंगे दूध को बनाने के लिए केसर वाला दूध। केसर वाला दूध बच्चों के लिए सर्दियों में बहुत अच्छा रहता है। आप क्या कर सकती हैं, दूध लीजिए जितना आपका बच्चा लेता है, उसमें आप केसर की 3-4 कलियाँ, 4-5 कलियाँ आराम से डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सेम उसमें आप पिसी हुई चीनी ये डाल सकते हैं। अच्छे से उसे बॉईल करिए ताकि जो केसर अच्छी तरह से दूध में मिक्स हो, उसकी जो कलियाँ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। उसको आप आराम से
छानने की उसमें आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप छानोगे तो केसर निकल जाएगा। तो इसलिए आप उसको एज इट एज़ अपने बच्चे को पिला सकते हैं। तो केसर वाला दूध भी बच्चों के लिए अच्छा रहता है, क्योंकि केसर की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, और आपके बच्चे को अगर ठंड लगी है, खांसी हुई है या और भी प्रॉब्लम है, तो उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा। तो आप केसर वाला दूध भी आप अपने बच्चे को दे सकती हैं। तीसरा हम यहाँ बात करेंगे अदरक वाला दूध। अदरक वाला दूध कैसे बनाना है, देखिए सिंपली जैसे आप अपने लिए चाय बनाते हो, आप दूध लीजिए, उसमें आप हल्की सी चाय की पत्ती डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है, हल्की सी चुटकी भर, जिससे कि उसका थोड़ा सा कलर ब्राउनिश हो जाए, थोड़ा चेंज हो जाए। तो चुटकी भर आप उसमें चाय की पत्ती डाल लीजिए, अदरक अच्छे से कूट कर उसमें डाल लीजिए, और पिसी हुई चीनी, और पिसी हुई चीनी नहीं है तो आप गुड़ डाल लीजिए, बेस्ट होता है गुड़, आप गुड़ डाल लीजिए। नहीं है गुड़ तो आप चीनी यूज़ कर सकते हैं, पिसी हुई चीनी यानी बूरा यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से उसे बॉईल करिए। साथ ही साथ अगर आपके पास लौंग या काली मिर्च कुटी हुई है, पिसी हुई है, तो वो भी आप चुटकी भर उसमें डाल सकते हैं, और ये दूध आप अपने बच्चे को पिला सकती हैं। ये सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है, सबसे ज़्यादा सेफ़ रहता है, हेल्दी रहता है। कफ़ के लिए, खांसी के लिए, और सर्दी जुकाम के लिए, फीवर के लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। तो आप इस तरह से ये अदरक वाला दूध भी अपने बच्चे को बनाकर पिला सकती हैं। ये तीनों ही आप अब आजमा सकती हैं। जो भी आपका बच्चा आराम से पी लेता है वो आप उसको पिला दीजिए। हर तरीके से ये बेस्ट रहता है। तो माय डियर पेरेंट्स, अगर इस तरह से आपको प्रॉब्लम है कि आपके बच्चे को बहुत खांसी है, सर्दी है, जुकाम है, तो आप ये कंटिन्यू अपने बच्चे को पिला सकते हैं। इससे कोई परेशानी नहीं होगी। जैसा भी आपका बच्चा पीना चाहता है वैसा ही आप बनाकर, इन तीनों में से कोई भी आप दूध बनाकर अपने बच्चे को दे सकती हैं, आप भी खुद ले सकती हैं। अभी हम बात करेंगे कि ये 1 साल से ऊपर के जितने भी बच्चे हैं उनको आप आराम से दे सकती हैं। इवन 6 महीने के बाद के बच्चों को भी ये आराम से आप बनाकर दे सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके बच्चे ने सॉलिड फूड खाना शुरू कर दिया और 6 मंथ प्लस में है, यानी 6 महीने आपके बच्चे के हो चुके हैं, 6 महीने के बाद के बच्चे को आप ये आराम से थोड़ा थोड़ा करके दे सकती हैं। बस जो अमाउंट है हल्दी की, केसर की, अदरक और लौंग मिर्च की, इनकी आप कम कर लीजिएगा, और ऐसा दूध बनाकर आप उनको भी दे सकते हैं। लेकिन 1 साल से ऊपर के बच्चे को आराम से आप ये दे सकते हैं, बहुत फ़ायदेमंद रहता है ये। तो माय डियर पेरेंट्स, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए नमस्कार।